Good morning, everyone. I hope you all are doing good and have performed well in your examination. We will start from where we have left. We have completed exercise 7.1 and now we move towards another concept, that is equivalent fractions. Now, what is equivalent fractions? Suppose you are given a number 1 by 2 and you are asked to find out equivalent fractions of these. So, kaise karoge? 1 by 2 ko agar hum numerator aur denominator mein 2 se multiply aur divide kar de, to 2 into 1 is 2 and 2 into 2 is 4. अब 2 by 4 को अगर हम simplest form में convert करें तो कितना बनेगा, 2 1s are 2 and 2 2s are 4, तो ये कितना आ गया 1 by 2. So 2 by 4 is an equivalent fraction of 1 by 2. Fine. ऐसे ही अगर आप 1 by 2 को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में 3 से मल्टीप्लाई करें तो कितना आएगा 3 बाय 6, और अगर हम 3 बाय 6 को रिड्यूस करें लोएस्ट फॉर्म में तो कितना आ जाएगा 1 बाय 2. देयरफॉर 3 बाय 6 एंड 2 बाय 4 बोथ आर इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस ऑफ 1 बाय 2. नाउ वी विल सॉल्व आवर एग्जांपल नंबर 1. Before that, let me show you this with examples. Suppose these are 3 bars. Now, we are dividing these bars. This bar has, how many bars? This part has 2 bars and one of them is shaded. So this, how much part of the bar is shaded? 1 by 2. Suppose 2 parts of this bar are shaded. So total parts are 4 and 2 bars are shaded. So reduce it to simplest form, this will become 1 by 2. Now in this bar, suppose 4 bars are shaded. So total number of bars in this, total number of parts in this bar are 8 and 4 parts are shaded. So 4 ones are 4, 4 twos are 8, 1 by 2. So 1 by 2, 2 by 4 and 4 by 8 are your equivalent fractions. Now we'll move forward example number first. Write any 4 equivalent fractions of 7 by 9. आपको 7 by 9 की 4 equivalent fractions लिखनी है. तो 7 by 9 को पहले क्या करो, numerator denominator में 2 से multiply कर दो. 7 2s are 14 and 9 2s are 18. ये हो गए एक equivalent fraction. 7 by 9 को numerator denominator में 3 से multiply कर दो. 7 3s are 21 and 9 threes are 27. 7 by 9 को numerator denominator में 4 से multiply करो तो ये बनेगा 28 by 36 and 7 by 9 को numerator denominator में 5 से multiply करेंगे तो ये बनेगा 35 upon 45. अब ये equivalent fractions क्यों हैं? क्योंकि अगर इन सब को हम reduce करेंगे lowest form में, जिसका मतलब है कट करेंगे ताकि ये फर्दर कट ना हो पाए, तो वो कितना आएगा 7 by 9. Now, second example देखते हैं. Write equivalent fractions of 80 by 64. हमें 4 equivalent fractions लिखने हैं किसके, 80 by 64 के. तो हम सबसे पहले क्या कर सकते हैं, इसको lowest form में reduce कर सकते हैं. So this is 8 8 is 64 and 8 10s are 80.
देन 2 4s are 8 एंड 2 5s are 10, तो आंसर आया 5/4. अब हमें 5/4 के चार इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस लिखने हैं. तो 5/4 को 2 से मल्टीप्लाई करो, एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन तो 5/4 ही आ गया, उसको 2 से मल्टीप्लाई किया तो कितना बना 10/8. 5/4 को 3 से मल्टीप्लाई किया तो कितना बना 15/12. 5/4 को 4 से मल्टीप्लाई किया तो कितना बना 20/16. सो 5/4, 10/8, 15/12, 20/16. एक और निकाल सकते हैं, देखो 5/4 को न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में 5 से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया 25/20. सो दीज ऑल आर इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस ऑफ 80/64. नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू एग्जाम्पल नंबर 3. Are the fractions 4/3 and 20/15 equivalent? अब इसे equivalent fractions निकालने के दो तरीके हैं. या तो 4/3 तो already lowest form में reduce हो रखा है, 20/15 को lowest form में reduce कीजिए तो क्या आएगा 5 3s are 15 and 5 4s are 20. तो दोनों कितने आ गए, 4/3 आ गया. तो यस 20/15 इज इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ऑफ 4/3. या फिर क्या करेंगे, 4/3 एंड 20/15 को क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे. 4 × 15 करो और 20 × 3 करो. 4 × 15 = 60 एंड 20 × 3 = 60. ये दोनों अगर इक्वल आ गए तो ये फ्रैक्शन कैसी है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन. फाइन, मूविंग फॉरवर्ड टू एग्जाम्पल नंबर 4. एग्जाम्पल नंबर 4 भी बिल्कुल ऐसा ही है. Are 7/13 and 13/15 equivalent fractions? तो 7/13 और 13/15 को क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो. 7 × 15 करोगे तो आएगा 105 एंड 13 × 13 करोगे तो आंसर आएगा 169. क्या ये दोनों इक्वल हैं? नो. Therefore, 7/13 is not an equivalent fraction of 13/15. Fine. Now, we have simplest form of the fraction or reducing it to lowest form. सिंपलेस्ट फॉर्म या रिड्यूसिंग टू लोएस्ट फॉर्म क्या होता है? रिड्यूसिंग टू लोएस्ट फॉर्म. रिड्यूसिंग टू लोएस्ट फॉर्म का मतलब हमें अगर कोई फ्रैक्शन दिया है तो हम उसे इतना कट करके एक प्लेस मतलब इतना कट कर लें कि वो आगे फर्दर डिवाइड ही ना हो. फॉर एग्जाम्पल हमें दिया है 16/28 और बोला है इसे रिड्यूस कीजिए लोएस्ट फॉर्म में. 2 8s are 16, 2 1s are 2, 2 4s are 8. क्या ये वापस 2 से कैंसिल आउट हो सकता है? यस. 2 4s are 8, 2 7s are 14. सो द आंसर इज 4/7. दिस इज इट्स लोएस्ट फॉर्म. क्या इसके बाद इसे हम डिवाइड कर सकते हैं? नहीं कर सकते. सिमिलरली एक और देखो, 30/70. सो 30/70, 10 3s are 30, 10 7s are 70. आंसर क्या आ गया? 3/7. सो क्या 3/7 को हम फर्दर डिवाइड कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं.
So this is your lowest form. Now we will start doing exercise 7.2. Exercise 7.2, question number 1. Draw a number line and locate the following fractions on it. हमें क्या करना है? नंबर लाइन बनानी है. नंबर लाइन बनानी आपको एग्जाम से पहले सिखाई थी, वापस सिखा देती हूँ. ये नंबर लाइन बनानी है. पहले क्या हमें करना है? 1/4, 3/4 एंड 4/4. इसका मतलब देखो, 1/4, 3/4 एंड 4/4. न्यूमरेटर इज आइदर स्मॉलर देन डिनोमिनेटर और इक्वल टू डिनोमिनेटर. इसका मतलब क्या है कि ये प्रॉपर फ्रैक्शन है. 1/4 एंड 3/4 आर प्रॉपर फ्रैक्शंस एंड 4/4 इज इम्प्रॉपर फ्रैक्शन. मतलब ये 0 और 1 के बीच में लाई करेंगे. नाउ डिनोमिनेटर इज 4, तो हमें 0 और 1 के कितने पार्ट्स करने हैं? 4 पार्ट्स. 1, 2, 3 एंड दिस इज फोर्थ पार्ट. दिस इज 0/4, दिस इज 1/4, दिस इज 2/4, दिस इज 3/4 एंड दिस इज 4/4. हमें क्या क्या करना है? लोकेट 1/4, 3/4 एंड 4/4. ये हो गया आपका लोकेट 1/4, 3/4 एंड 4/4. सेकेंड वन इज 0/5, देन 2/5, 4/5 एंड 5/5. These are proper fractions. This one is improper fraction. Again, what you will do? You will draw a number line, mark 0 and 1 and divide 0 and 1 in 5 equal parts. 1, 2, 3, 4 and 5th part. This is 0/5. This is 1/5. This is 2/5. This is 3/5, this is 4/5 and this is 5/5. This is 0/5, 2/5, 4/5 and 5/5. ठीक. Now third part. Now we have 3/10, 1/2, 1/5 and 7/10 जिन्हें हमें नंबर लाइन में लोकेट करना है. 3/10, then 1/2, then 1/5, then 7/10. अब हम क्या 1/2 को, और अगर हमें 1/2 का डिनोमिनेटर 1/2 का डिनोमिनेटर 10 चाहिए तो क्या करेंगे? न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बन गया 5/10. तो 1/2 की जगह अगर हम 5/10 को मार्क करेंगे, दैट विल बी इक्वल टू 1/2. एंड 1/5 इसको अगर हमने न्यूमरेटर डिनोमिनेटर 2 से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया? 2/10. तो 2/10 को डिनोट करेंगे, दैट विल बी इक्वल टू 1/5. अब आप बोलोगे मैम आपको ये कैसे पता चला कि यहाँ पे 5 से मल्टीप्लाई करना है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में और यहाँ पे 2 से? तो बेटा आपको देखना है कि यहाँ पे डिनोमिनेटर 10 है और यहाँ पे डिनोमिनेटर क्या है? 10. न्यूमरेटर हर केस में छोटा है. अब आप एलसीएम लेंगे और फिर सॉल्व करेंगे. इससे अच्छा है देखिए यहाँ पर कि 2 को किससे मल्टीप्लाई करोगे कि 10 आ जाए? 5 से मल्टीप्लाई करोगे. तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में 5 से मल्टीप्लाई कर दिया. सिमिलरली यहाँ पर 2 से मल्टीप्लाई कर दिया. अगेन ड्रॉ अ नंबर लाइन, मार्क पॉइंट्स 0 एंड 1, डिवाइड इट इनटू 10 इक्वल पार्ट्स. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. मार्क द पॉइंट्स 0/10, 1/10, 2/10, 3/10, 4/10, 5/10, 6/10, 7/10, 8/10, 9/10 and 10/10. अब 5/10 को मैं कैंसिल आउट करके 5 1 5, 5 2 10 भी तो लिख सकती हूँ. ये हो गया इसका लोएस्ट फॉर्म में रिडक्शन और ये हो गया इसकी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन.
सिमिलरली हमने क्या देखा था, 2 by 10, 2 by 10 को 2 1 2 2 5 10, तो ये कितना हो गया 1 by 5। तो यहाँ ये क्या हो गया इसका रिडक्शन, और ये हो गई इसकी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। हमें क्या क्या पॉइंट आउट करना है, 3 by 10, 2 by 10, 5 by 10 एंड 7 by 10। फाइन, नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू क्वेश्चन नंबर सेकेंड। क्वेश्चन नंबर सेकेंड में आपको वापस की भाई करना है, ड्रॉ द नंबर लाइन एंड लोकेट द फ्रैक्शन ऑन इट। फर्स्ट वन इज 1 1 by 4 एंड 2 3 by 4, मिक्स फ्रैक्शन है। पहले प्रॉपर फ्रैक्शन बनाओ, कैसे बनाओगे, 4 1 4 and 5 तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, सो दिस इज 5 by 4 एंड दिस इज 4 2 8 9 10 11, 11 by 4। तो देखो अब 4 2 8, तो ये 0 से लेकर 2 के 1 और 2 के बीच में आएगा, 4 3 12, तो ये 2 और 3 के बीच में आएगा। मैंने नंबर लाइन बनाई वापस, पहले मार्क किए पॉइंट्स 0 1 2 3, ठीक। अब डिनोमिनेटर में क्या है, 4, मतलब हर 0 to 1 4 पार्ट्स में डिवाइड करो, 1 to 2 4 पार्ट्स में डिवाइड करो एंड 2 to 3 4 पार्ट्स में डिवाइड करो। दिस इज 0 by 1 1 by 1 sorry 1 0 by 4 1 by 4 2 by 4 3 by 4 4 by 4 5 by 4 6 by 4 7 by 4 8 by 4 9 by 4 10 by 4 11 by 4 and 12 by 4। हमें क्या क्या लोकेट करना है, 5 by 4 इस पे डॉट बनाए, सर्कल कर दे एंड 11 by 4 डॉट बनाए एंड सर्कल कर दे। अब हमें कैसे पता चला है, देखो 4 2 8 होता है, तो ये 8 से छोटा है, इसका मतलब 4 1, ये 5 by 4 होगा वो 1 और 2 के बीच में आएगा। 4 3 12 होता है, 4 2 8 एंड 4 3 12, तो ये 8 और 12 के बीच में है, इसलिए ये 2 और 3 के बीच में आएगा। नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर सेकंड का सेकंड पार्ट देखेंगे हम, क्या है 2 3 by 7 एंड 2 6 by 7, इसे कन्वर्ट करो, 7 2 14 15 16 17 17 by 7 एंड 7 2 14 14 and 6 20 by 7, सो 7 2 14 एंड 7 3 21, तो ये 2 और 3 के बीच में आएगा। और हमें कितने पार्ट्स में डिवाइड करना होगा, 0 1 2 3, हमें कितने पार्ट्स में डिवाइड करना होगा, 7 पार्ट्स में, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 and 7, this is 0 by 7, 1 by 7, 2 by 7, 3 by 7, 4 by 7, 5 by 7, 6 by 7, 7 by 7, 8 by 7, 9 by 7, 10 by 7, 11 by 7, 12 by 7, 13 by 7, 14 by 7। देखो 14 by 7 तक कहीं नहीं आया, क्यों बोला था मैंने 2 और 3 के बीच में आएगा, क्योंकि 7 यहां तक नहीं आया, 7 2 14 तो 2 और 7 3 21 तो 3, तो ये 2 और 3 के बीच में आएगा। अब देखो 15 by 7, 16 by 7, 17 by 7, 18 by 7, 19 by 7, 20 by 7 एंड 21 by 7। क्या क्या है, 17 by 7 ये रहा आपका और 20 by 7 इज दिस। फाइन, थर्ड पार्ट पे चलते हैं, इज दिस इज 3 1 by 5 एंड 3 4 by 5, तो इसको कन्वर्ट करोगे तो क्या बनेगा, 5 3 15 एंड 16 by 5 एंड 5 3 15, 15 and 4 19 by 5। अब देखो 5 3 15 एंड 5 4 20, तो ये किसके बीच में आएगा, 3 और 4 के बीच में। और हर नंबर को हमें कितने पार्ट्स में डिवाइड करना होगा, 5 पार्ट्स में, क्योंकि डिनोमिनेटर में क्या है, 5, तो 0 1 2 3 4 5 6 7 8
फोर फाइव, फाइव पार्ट्स में डिवाइड करो, वन टू थ्री फोर फाइव, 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 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक। लिखना स्टार्ट करें, जीरो बाय फाइव, वन बाय फाइव, टू बाय फाइव, थ्री बाय फाइव, फोर बाय फाइव, फाइव बाय फाइव, देन सिक्स बाय फाइव, सेवन बाय फाइव, एट बाय फाइव, नाइन बाय फाइव, टेन बाय फाइव, इलेवन बाय फाइव, ट्वेल्व बाय फाइव, थर्टीन बाय फाइव, फोर्टीन बाय फाइव, फिफ्टीन बाय फाइव, देन यूल हैव सिक्सटीन बाय फाइव, सेवेंटीन बाय फाइव, एटीन बाय फाइव, नाइनटीन बाय फाइव, ट्वेंटी बाय फाइव, ट्वेंटी वन बाय फाइव, ट्वेंटी टू बाय फाइव, ट्वेंटी थ्री बाय फाइव, ट्वेंटी फोर बाय फाइव एंड ट्वेंटी फाइव बाय फाइव। अब हमें क्या करना है, सिक्सटीन बाय फाइव, ये रहा सिक्सटीन बाय फाइव एंड नाइनटीन बाय फाइव, यह रहा नाइनटीन बाय फाइव। इसलिए बोला था थ्री और फोर के बीच में ये लाइ करेगा, बिकॉज फाइव थ्री आर फिफ्टीन एंड फाइव फोर आर ट्वेंटी, क्लियर है ये। सो नाउ आई विल गिव यू सम क्वेश्चंस फॉर होमवर्क, यू विल हैव टू होमवर्क क्वेश्चन, ड्रॉ अ नंबर लाइन and locate these points. First one, 2 by 3, 4 by 3, 7 by 3 and 11 by 3. ठीक। Second one, 4, 1 upon 7 and 6, 2 upon 7. इन्हें आपको नंबर लाइन पे लोकेट करना है। दिस इज योर होमवर्क। अपार्ट फ्रॉम दिस यू हैव टू रिवाइज क्लास वर्क एंड मेक नोट्स यूजिंग प्रॉपर पेंसिल एंड स्केल। कोई सीधा हाथ से लाइन खींच के अपने मन से ऐसे नहीं करेगा, आपको प्रॉपरली स्केल एंड पेंसिल का यूज करना है टू मेक नंबर लाइन। सो टुडे वी हैव डिस्कस्ड टिल क्वेश्चन नंबर सेकेंड ऑफ एक्सरसाइज 7.2। वी मूव फॉरवर्ड इन नेक्स्ट क्लास। टिल देन हैव अ गुड डे।